हेलो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि एक नॉर्मल बजट में और एक अच्छा पीसी असेंबल मिल जाए तो हमारे पास ये 19 इंच का मॉनिटर, जेब्रॉनिक्स का कैबिनेट, कीबोर्ड, माउस और बहुत ही सस्ते बजट में, जैसे कि ऑनलाइन वर्क के लिए, जूम मीटिंग के लिए, ये सब, और बच्चों के यूज के लिए, पढ़ाई के लिए अगर आप चाहते हैं तो कम से कम बजट में 7,999 में आपको एक बढ़िया पीसी असेंबल करके मिल जाएगा। और 19 इंच मॉनिटर के साथ हमारे शॉप पे आके बनवाना चाहते हैं तो आप गूगल पे जाके सर्च करें लैपटेक IT सॉल्यूशन, वहाँ पे हमारा एड्रेस, मोबाइल नंबर मिल जाएगा, आप वहाँ से हमारे शॉप पे विजिट कर सकते हैं।